ये सिर्फ 6,000 है सर। बिजनेस क्लास की टिकट 12,200 की है। पर नॉर्मल इकोनॉमी टिकट्स 6,000 की होती है ना? इकोनॉमी की सब सीट्स बुक हो चुकी हैं सर। लेकिन मैम, इज देयर एनीथिंग यू कैन डू? सॉरी सर, मैं इसमें आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकती। सर ये लीजिए आपके पैसे, प्लीज आप साइड हो जाइए। सर प्लीज अंडरस्टैंड, आप सबका टाइम वेस्ट कर रहे हैं। देखिए ये मेरे लिए सर, मेरे पिताजी की तबीयत खराब है, मुझे उनसे मिलना है। मेरे पास 6,000 रुपए, पर ये कह रही है सर प्लीज साइड हो जाइए। पिताजी की तबीयत बहुत खराब है, मुझे एक टिकट खरीदनी है। इट्स एन इमरजेंसी सर। फ्लाइट में जाना है तो पैसे कमाना सीखो, समझे? फाइन। मैम प्लीज मुझे टिकट, सर मुझे ये टिकट खरीदनी है। इट्स एन इमरजेंसी सर, कैन यू हेल्प मी? नो सर, आई एम सॉरी। देखना एक दिन मैं प्लेन उड़ाऊंगा। जरूर उड़ाएगा।